हेलो एवरीवन, मेरा नाम है रोहन कपूर और मैं फॉरेस्ट पे वीडियो बना रहा हूँ मिक्स वासुदेव सर के मंथली कॉन्टेस्ट के लिए। जिसमें बेसिकली मेरी वीडियो ये है कि एक आउल एक माउस को कैच कर रहा है और मैंने सारा म्यूज़िक फॉरेस्ट साउंड से क्रिएट करा है। इसमें आउल के विंग्स के साउंड के लिए मैंने टी शर्ट यूज़ करा है मेरा। ऐसे तो रिकॉर्डिंग के बाद ही कुछ ऐसा साउंड कर रहा था। देन EQ एंड एफेक्ट्स करने के बाद मैंने इन सारे अलग अलग फ्लैप के साउंड को अलग अलग कट कर लिया है, क्योंकि हम इन सबको मैंने सबको यूज़ किया है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर बार जो वेलोसिटी है, जो आवाज़ है, वो सेम हो। कुछ कुछ को मैंने ओवरले भी करा है, साथ में किसी किसी को अलग अलग जगह यूज़ करा है कि हर बार विंग्स की आवाज़ सेम नहीं होती। मैंने इसी में से EQ करके एयर विंग्स का जो थोड़ा एयर का साउंड है वो भी निकाला है। ये मैंने इसी टी शर्ट को यूज़ करके माउस का स्निपिंग साउंड भी रिकॉर्ड करा है। वो कुछ इस तरह से। ये कुछ ऐसा साउंड कर रहा था बिफोर EQ एंड एफेक्ट्स। EQ एंड एफेक्ट्स के बाद माउस की वॉइस के लिए मैंने ये थोड़े रस्टेड नट बोल्ट यूज़ करे हैं इस तरीके से। ये कुछ साउंड कर रहे थे। एंड EQ एंड एफेक्ट्स के बाद माउस की फुटस्टेप्स के लिए मैंने ड्राई लीव्स और थोड़ी ग्रास यूज़ करी है। इस तरह से रिकॉर्ड करा मैंने। जो जो पहले ऐसा साउंड कर रही थी, एंड आफ्टर एफेक्ट्स इन EQ जब वो ईगल उस माउस को ग्रैब करती है तब मैंने वो साउंड ऐसे क्रिएट करी थी। जो कुछ ऐसा साउंड कर रही थी। एंड आफ्टर एफेक्ट्स इन EQ तो मैंने इन्हीं सब को यूज़ करके वीडियो में फॉरेस्ट साउंड क्रिएट करा है।
ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको पहली बार में परफेक्ट साउंड मिल जाए। जैसे मैंने पहले ये चिल्ड्रन बैंक की नोट यूज़ करी थी जो कुछ ऐसे साउंड करी थी, बट आफ्टर रिकॉर्डिंग वो मुझे नहीं अच्छी लगी, तो मैंने फिर दूसरी 2-3 चीज़ें ट्राई करी, फिर मुझे लगा कि ये शायद बेटर साउंड कर रहा है इनसे। एंड जो मेन आपको ध्यान रखना होगा वो साउंड, आपके EQ, एफेक्ट्स एंड टाइमिंग का। जब आप वीडियो पर रखते हो अगर थोड़ा भी टाइमिंग डिफरेंस है तो वो फेक ही लगेगा। थैंक यू वासुदेव सर, इतने इंटरेस्टिंग, इतने क्रिएटिव कॉन्टेस्ट लाने के लिए, जिससे हमें इतना कुछ सीखने मिलता है। आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे।